घुंगुड़ी और स्नोरिंग ये एक बड़ समस्या घटी चली। ये समस्या बहुत लोक क्षेत्र में घटी चलुची। ये समस्या हबार कारण हूँ लोक मैंने आजिकल समस्ते आधुनिक स्टाइल बचापी चेष्टा कर आधुनिक स्टाइल को समस्त मैंने आपणाऊँ। आधुनिक स्टाइल बंचा खाइबा पीवा शोवा आधुनिक स्टाइल मौज मस्ती करवा मनुष्य मान प्रति केड़े विपद आनीदे स्वास्थ्य प्रति केड़े समस्या सृष्टि करुँची लोक मैंने जापर ना जो मैंने केते घुंगुड़ी या लोक मैंने असुविधार सम्मुखीन होती आपण मैंने जानी आप आखपाश लोक मान सहित शोवा असुविधा या सहित निज बहुत असुविधार सम्मुखीन होता है। यही घुंगुड़ी को आम्भे मैंने केमी दूर कर आर लक्षण कौन आ कौ समय आम डॉक्टर को देखा उचित से विषय आपको ये वीडियो माध्यम मुझे जनइबी। मु विदुर मल्लिक नर्स अफिसर कटक। चलतु ये विषय आज आम जाना। स्नोरिंग और घुंगुड़ी यह साधारणतः मनुष्यर मोटापा कारण होता है एवं ओबेसिटी कारण होता है। जो मानक ओजन अधिक मात्रा होता है से ओजन कारण मोटापा कारण गला मानक बहुत मात्रा चर्बी और मांसपेशी बढ़ी था। ये मांसपेशी कारण से मनुष्य घुंगुड़ी जो नहीं था निश्वास प्रश्वास तैयारी करता है से गोटे साउंड और शब्द तैयारी होता है जो शब्द आम घुंगुड़ी कही था। ये घुंगुड़ी मनुष्य मान क्षेत्र में बहुत असुविधार सम्मुखीन आनी है। मो पाखपाख लोक बहुत असुविधार सम्मुखीन तैयारी करता है। जो मनुष्य सिगरेट एवं धूमपान करें कि स्मोकिंग करें जो मानक अधिक मात्रा खाद्य खाई था चर्बी खाद्य जमी कथा कह मांस चिकेन माछ अंडा एवं मटन यह खाद्य खाई था अधिक मात्रा शोई था कम समय काम करें जो मानक कैलोरी को अधिक मात्रा बढ़ी था किंतु कैलोरी को घटाइवाई कौन काम करते हैं कौन एक्सरसाइज करते नहीं कौन योग करते नहीं यह सब समस्या नक सब घुंगुड़ी समस्या घटी था। आपण मैंने जानते आम जी खाऊ तार से कम करवा उचित कि अधिक कम करवा उचित आम जी खाऊ तार अधिक जब कम करवा आम बड़ी में कौन चर्बी या ना कि आम कौन मोटापा या ना जहाँकि आमर जमी सुस्थ जीवनशैली गढ़ उठ। घुंगुड़ी या आम केमी घुंगुड़ी को दूर कर स्टोरी को केमी दूर कर से विषय मुझे आपको जो मानकर नाक कौन एलर्जी कि ठंडा रही है जहाँ नाक सब बंद हो जाए क्लोज हो जाए कि निश्वास नबार नाक किसी असुविधा तैयारी होता है से घुंगुड़ी या होता है। जो मनुष्य अधिक मात्रा शुए 6 ରୁ 8 घंटा अधिक समय धरी शुंती आ जो मनुष्य को दिन में निद आसे राति शोला भी दिन में अधिक मात्रा निद आसता है और मुंड बथा होता है। यही सब लोक क्षेत्र में घुंगुड़ी या होता है। घुंगुड़ी केमी आम दूर करवा प्रथम आप ओजन आपन जब अधिक ओजन अच्छी ओबेसिटी अच्छी आप नॉर्मल ओजन थे जो अधिक ओजन अच्छी आप कमातु आप घुंगुड़ी समस्या कम जाए। आप जब मदपान कर धूमपान कर चर्बी एत खाद्य खाऊँ कैलोरी एत खाद्य खाऊँ ताको आप कम करूँ जब कैलोरी एत खाद्य अधिक खाऊँ चेष्टा करूँ बंद कर चेष्टा करूँ कैलोरी जी अधिक कैलोरी जातीय काम करूँ जो कैलोरी घट आप शरीर में कौन मोटापा या ना कि चर्बी दिजाव सब समस्या दूरियापी आप एक कम करूँ घुंगुड़ी आप कम जदि आप सीधा शोचुं ऊपर मुँह करके शोचुं सेमती शुणु नहीं जहाँकि सेमती शोले आप क्षेत्र में घुंगुड़ी अधिक मात्रा होता है। आप चेष्टा गोटे साइड ए साइड से साइड साइड कर शोया पार्श्व कर शोयापी आप चेष्टा कर जहाँकि घुंगुड़ी परिमाण कम पाए। आप चेष्टा कर 6 ରୁ 8 घंटा शोयापी 6 ରୁ 8 घंटा अधिक शुंतु नहीं 6 ରୁ 8 घंटा शोले आप घुंगुड़ी परिमाण कम और घुंगुड़ी समस्या कम ता सहित आप कौन नाक आप किसी असुविधा होती कि आपको बहुत समय ठंडा लगी रोचे कि एलर्जी किसी असुविधा अच्छी आप एलर्जी कोल्ड को तुरंत आपको दूर कर दियो घर उपकरण व्यवहार करूँ और ठंडा एलर्जी की आप दूर करूँ जब ए दूर हो पार आप डॉक्टर सहित कथा ये सब दूर करूँ देखिए घुंगुड़ी समस्या दूर हो। आप क्यों समय डॉक्टर को देखा दरकार आप बहुत तीव्र द्वारा आप घुंगुड़ी मार्च बहुत तीव्र द्वारा घुंगुड़ी मार्च चाहे घर को उठिक फोपाड़ी दे से हिसाब से आप जो घुंगुड़ी कर आपंकर ओजन अधिक मात्रा ओजन बढ़ी चली आप डॉक्टर देखा उचित। आप जानते घुंगुड़ी मात्र शोवा समय आप किस समय आप निश्वास बंद हो आपको कहे स्लीप अपनिया जो मान घुंगुड़ी रही है घुंगुड़ी समस्या रही है से क्षेत्र में स्लीप अपनिया भी देखा दे था शोवा समय किस समय पर्यटन आपको निश्वास बंद ये जानते निश्वास बंद आप जीवन प्रति विपद है आप केवे मरचाई पारे कि डेथ हो पाए आप तुरंत डॉक्टर को देखा उचित। जदि आपणकर मुंड व्यथा हो कि रक्तचाप अधिक मात्रा हो जब ब्लड प्रेसर आपंकर अधिक अच्छी मुंड बथा हो
ଆପଣ ଡକ୍ଟରକୁ ଦେଖାଇବା ଉଚିତ। ଆପଣଙ୍କୁ ଯେବେ ଦିନରେ ଅଧିକ ମାତ୍ରା ନିଦ ଆସୁଛି, ବହୁତ ଘୁମ ମାରୁଛି, ଏ ସମସ୍ୟା ଯଦି ଥିବ ଆପଣଙ୍କୁ ନିହାତି ଡକ୍ଟର ଦେଖାଇବା ଉଚିତ। ଚାଲିତ ସଂକ୍ଷେପରେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କହୁଛି କେମିତି ଆପଣ ଘୁମରୁ ଦୂର ହେଇପାରିବେ। ଆପଣ ଓଜନ ହ୍ରାସ କରନ୍ତୁ, ମଦ, ଧୂମପାନ ଏବଂ ଚର୍ବିତ ଖାଦ୍ୟ କମ୍ ଖାଆନ୍ତୁ କି ଏସବୁ ଦୂରେଇ ଦିଅନ୍ତୁ। ଆପଣ କିଛି ଆଲର୍ଜି କୋଲ୍ଡ ସମସ୍ୟା ଅଛି ତାହାଠୁ ମଧ୍ୟ ଦୂରେଇ ରୁହନ୍ତୁ ଏବଂ 6ରୁ 8 ଘଣ୍ଟା ଶୋଇବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରନ୍ତୁ। ଆପଣ ଏସବୁ କାର୍ଯ୍ୟ କରନ୍ତୁ, ଆପଣଙ୍କର ଘୁଙ୍ଗୁଡ଼ି ସମସ୍ୟା କମିଯିବ। ତା ସହିତ ଆପଣ ସଦାସର୍ବଦା ପାର୍ଶ୍ୱ କରି ଶୁଅନ୍ତୁ, ଏ ପାର୍ଶ୍ୱ ସେ ପାର୍ଶ୍ୱ କରି ଶୁଅନ୍ତୁ, ମଧ୍ୟ ଆପଣଙ୍କର ଘୁଙ୍ଗୁଡ଼ି ସମସ୍ୟା କମିଯିବ।